الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا إلى آخر الآية وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم إن أبر البر بر الرجل أهل ود أبيه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم میرے محترم بھائیوں بزرگوں اور دوستوں حقوق العباد کے اندر سب سے بڑا درجہ والدین کے حقوق کا ہے جیسے میں نے پچھلے ہفتے بھی بیان کیا تھا کہ انسان پر دو طرح کے حقوق عائد ہوتے ہیں ایک کا تعلق اللہ کی ذات سے ہے جسے ہم حقوق اللہ کہتے ہیں اور کچھ حقوق ایسے ہیں جن کا تعلق بندوں کے ساتھ ہے تو جنہیں ہم حقوق العباد کہتے ہیں تو حقوق العباد کے اندر اللہ نے سب سے بڑا حق والدین کا ماں باپ کا رکھا ہے والدین کے حق کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے یہی بات کافی ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن میں کئی جگہوں پر والدین کے حق کو اپنے حق کے ساتھ جوڑ کر بیان کیا ہے وہ موقع جہاں اللہ رب العزت تنہا اپنی عبادت کی دعوت دیتے ہیں شرک سے منع کرتے ہیں صحیح عقیدے کی بنیاد کو واضح کرتے ہیں ایسے مقامات پر اللہ رب العزت ماں باپ کا حق بھی جوڑ کر بیان کرتے ہیں وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا اے دنیا کے انسانوں اللہ کی عبادت کرو اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو اور اگلا جملہ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو اسی سے پتا چلتا ہے کہ اللہ کے یہاں اس حق کی کیا اہمیت ہے کہ اپنے حق کے ساتھ نہ صرف یہ کہ قرآن میں ایک جگہ دسیوں جگہ اللہ نے بیان کیا ہے وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ اللہ رب العزت نے اس کا فیصلہ کر دیا ہے کہ تمام انسانوں کو اللہ ہی کی عبادت کرنی ہے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا ہے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا اور اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف اللہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں کہ اگر تم میں سے کسی کے ماں باپ یا کوئی ایک ماں باپ میں سے کوئی ایک بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائے پھر ان کی کسی بات سے تمہیں ناگواری ہو تو ہرگز ہرگز اپنی ناگواری کے اظہار کے لیے اف بھی نہ کرنا فلا تقل لہما اف یہ سب سے چھوٹا لفظ ہے ناگواری کے اظہار کے لیے ناپسندیدگی کے اظہار کے لیے تنگ آ جانے کے بعد آدمی جن الفاظ کے ذریعے سے اپنے احساسات کا اظہار کرتا ہے ان میں سب سے چھوٹا اور مختصر لفظ ہے اف اللہ نے اس سے بھی منع کیا کہ اپنے ماں باپ کے سامنے اف بھی نہ کرنا علماء فرماتے ہیں اس سے چھوٹا بھی اگر کوئی لفظ ہوگا تو اللہ اس کو بھی یہاں بیان کرتے فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما انہیں مت جھڑکو وقل لہما قولا کریما ان کے ساتھ نرمی کی گفتگو کرو واخفض لہما جناح الذل من الرحمہ وقل رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا اور ان کے سامنے بچھ جاؤ سر اٹھا کے نہ چلو سینہ تان کے نہ کھڑے ہو ان کے سامنے بچھ جاؤ اپنے آپ کو مٹا دو اور ان کے لیے دعائیں کرو وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا یا اللہ میرے ماں باپ پر رحم فرما جیسا کہ انہوں نے بچپنے میں میری تربیت فرمائی میری پرورش کی ان کے احسان کو یاد رکھو احسان کو یاد رکھ کر ان کے لیے دعائیں کرو یہ اللہ رب العزت نے جگہ جگہ قرآن میں ارشاد فرمایا ہے
माँ बाप की खिदमत आदमी को बहुत आगे बढ़ाएगी, और माँ बाप का दिल दुखाना, दिल तोड़ना, हक की ना हक तल्फी करना, ये अल्लाह के दरबार में आदमी का मकाम इंतहाई पस्त और गिरा देने वाली, पस्त कर देने वाली चीज है। आज के खुतबे में एक वाकया बयान किया गया हजरत उवैस रहिमहुल्लाह, उवैस करनी, हम में से बहुत सुने उनके बारे में, पढ़ा भी होगा सुना भी होगा, कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने एक मर्तबा हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से और हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से कहा कि तुम्हारी जिंदगी में एक शख्स आएगा, उसका इलाका होगा यमन, उसका नाम होगा उवैस और उसका कबीला होगा मुराद, उसके कबीले की शाख होगी कर्न, उसका रंग होगा काला, उसका कद होगा दरमियाना और उसके जिस्म पर एक सफेद धब्बा होगा। वो जब आ जाए तो उमर तुम उससे अपनी मग़फ़िरत की दुआ कराना, अली तू भी कराना। तो वो हैरान हो गए कि हमसे कहा जा रहा है उवैस जिसों से सारी दुनिया भी भर जाए तो हजरत उमर और अली रज़ी अल्लाह अन्हुमा के बदन के बाल के बराबर भी नहीं पहुंच सकते, इतना बड़ा मकाम है सहाबा का, सहाबा में भी आला दर्जे के हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उनसे कहा जा रहा है वो जब आ जाए तो तुम दोनों अपने लिए उससे मग़फ़िरत की दुआ कराना। तो उन्होंने पूछा या रसूल अल्लाह यार क्या इरशाद फरमा रहे हैं, ऐसी बात आप क्यों कह रहे हैं? तो अल्लाह के नबी ने जवाब दिया कि उसने माँ की ऐसी खिदमत की है कि वो जब भी हाथ उठाता है अल्लाह उसकी दुआ को रद्द नहीं करता, अल्लाह उसकी दुआ जरूर कबूल करता है। वो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के जमाने में थे लेकिन अल्लाह के नबी के दीदार से और सोहबत से वो फैजियाब ना हो सके, सहाबा में शुमार नहीं होता, और वजह भी माँ की खिदमत ही बनी है कि उन्होंने अल्लाह के नबी की खिदमत में हाजिर होने के लिए इजाजत चाही थी, लेकिन ये बात भी कही थी कि मैं मेरी माँ का खिदमतगार कोई नहीं है सिवाय मेरे, तो मैं क्या करूँ आपकी खिदमत में हाजिर हो जाऊँ। तो अल्लाह के नबी ने कहा नहीं, माँ की खिदमत में रहना। तो फिर वो सहाबी बनने से रह गए, लेकिन मकाम कितना बुलंद कि हजरत उमर और हजरत अली रजी अल्लाह अन्हुमा से कहा जा रहा है कि उनसे दुआ कराना। तो हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु की खिलाफत का जब दौर आया तो हर साल आप हज फरमाते थे और हज के मौके पर उवैस को तलाश करते थे, ढूंढते थे। एक साल हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने जब हज का मौका आया तो लोगों को जमा किया और कहा कि यमन वाले खड़े हो जाओ, तो सब यमनी खड़े हो गए। फिर कहा आप में से मुराद वाले खड़े रहो बाकी बैठ जाओ, तो कबीले मुराद वाले खड़े रहे। फिर कहा मुराद वालों में से शाख कर्न कर्न वाले खड़े रहो बाकी बैठ जाओ, तो सिर्फ एक आदमी खड़ा रहा। तो उनसे पूछा तुम कर्नी हो? कहा जी। उवैस को पहचानते हो? कहा जी मेरा भतीजा है। कहा हज पे आया हुआ है? जी आया हुआ है। कहाँ है? अराफात की तरफ निकला है, ऊंट चराने गया हुआ है। लेकिन आप उसके बारे में क्यों पूछ रहे हैं? वो पागल जैसा है, पागलों जैसा है। हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु रोने लगे और कहा वो पागल भी तू पागल है। और फिर हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से कहा मेरे साथ चलो। और उसकी तलाश में निकले तो एक दरख्त के नीचे वो नफल पढ़ रहे थे, नमाज पढ़ रहे थे और ऊंट उनके अतराफ चल रहे थे। फिर नमाज से जैसे ही वो फारिग हो गए तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूछा कि भाई कौन हो? तो उन्होंने इब्तिदा में अपना तारुफ कराने से झिझक महसूस की, कहा मैं एक मजदूर हूं। कहा किसके बेटे हो? कहा अल्लाह का बंदा। कौन हो? अल्लाह का बंदा। तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह ने कहा हम सब अल्लाह के बंदे हैं, तुम्हारा नाम क्या है? तो कहा मेरा नाम क्यों पूछते हो? उन्होंने पहचाना नहीं पहले। तो फिर हजरत अली रज़ी अल्लाह ने तारुफ किया, ये जो शख्सियत आपके सामने खड़ी है ये अमीरुल मोमिनीन है उमर बिन खत्ताब और मैं अली हूँ। तो वो चौंक गए और कहा मैं माफी चाहता हूँ, मैंने आपको नहीं पहचाना, मेरा नाम उवैस है। तो
हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि हाथ उठाओ और हम दोनों की मगफिरत के लिए दुआ करो। तो वो हैरान रह गए, मेरी इतनी औकात कि मैं आपके लिए दुआ करूं, मैं आपकी मगफिरत के लिए दुआ करूं। तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि हमें हमारे नबी अलैहिस्सलाम ने इसका हुक्म दिया था कि तुम्हें अगर तुम्हारी मुलाकात ओवैस से हो जाए तो अपनी मगफिरत की दुआ कराना, लिहाजा हमारे लिए दुआ करो। तो उन्होंने रोते हुए उनके लिए दुआ की। तो ये मकाम मिला माँ की खिदमत की वजह से। हाँ, वालिदैन की खिदमत आदमी को अल्लाह के दरबार में बहुत ऊंचा करती है, बहुत ऊंचा ले जाती है। और हक तलफी हुई तो बहुत गिरा भी देती है, बहुत गिरा भी देती है। एक सहाबी है अल-कमा रज़ी अल्लाह तआला, उनका आखिरी वक्त आया तो उनसे कलिमा नहीं पढ़ा जा रहा था। कुछ लोग दौड़े हुए, या रसूलल्लाह अल-कमा का आखिरी वक्त है, जबान बंद है, कलिमा नहीं पढ़ा जा रहा है, तो आप तशरीफ लाए। अल्लाह के नबी फौरन चले गए और फिर पूछा माँ बाप में से कौन जिंदा है, कहा माँ जिंदा है। पूछा राजी है कि नाराज, कहा नाराज है। तो फिर माँ को बुलवाया, कहा अल-कमा से तुझे क्या शिकायत है, मेरे बेटे से तुझे क्या शिकायत है, क्यों नाराज है। कहा मेरा बेटा बड़ा दीनदार है, बड़ा मुत्तकी परहेजगार है, दिन का रोजेदार, रात का शब्बेदार है, मुझे उसके दीन के मामले में कोई खटक मेरे दिल में नहीं है और नाराजगी नहीं है। अलबत्ता इसकी एक बात है जो मुझे बहुत बुरी लगती है, वो यह है कि इसकी जुबान बड़ी सख्त है, ये जब भी मुझसे बात करता है मेरा दिल तोड़ के रख देता है, लिहाजा मैं इससे नाराज हूँ। तो अल्लाह के नबी ने कहा माफ कर दो, आखिरी वक्त है इसका। तो कहा मैं नहीं माफ करती। तो फिर हजरत बिलाल से कहा बिलाल लकड़ियां इकट्ठी करो और अल-कमा को आग लगा दो। तो माँ का दिल पसीज गया और माँ ने पूछा या रसूलल्लाह ये कैसी बात कर रहे हैं, अल-कमा को जलाएंगे। कहा कि अल्लाह के नबी ने कहा अगर तूने माफ नहीं किया तो इसको को जहन्नम की आग में जलना है, दुनिया की आग में जलाने पर तू राजी नहीं है तो फिर आखिरत की आग में इसको तो जलना ही जलना है, इस पर तो राजी होगी। कहा नहीं या रसूल अल्लाह मैं इसे माफ करती हूँ। जैसे ही माँ ने माफ किया अल-कमा की जुबान पर कलिमा जारी हुआ और फिर रूह परवास कर ली। तो माँ बाप को दुख देना, फिर आप अलैहिस्सलाम ने उनकी नमाज जनाजा पढ़ाई, तदफीन तक शरीक रहे, वापसी पर आपने लोगों में ऐलान किया सुन लो ऐ लोगों, जिन लोगों ने अपने माँ बाप को दुख दिया उनकी ना नमाज कबूल है, ना रोजा कबूल है, ना ज़कात कबूल है, उनके सारे अमल रद्द कर दिए जाएंगे। लिहाजा अपने माँ बाप को राजी रखो, इसकी तालीम आपने दी रिदर रब फी रिदर वालिद, हाँ अल्लाह की खुशनुदी बाप की खुशनुदी में है। माँ बाप के हुकूक मुख्तलिफ रिवायतों में बयान फरमाए उम्मत को तरकीब देने के लिए। आप अलैहिस्सलाम ने अपने बारे में खुद कहा काश के मेरे माँ बाप जिंदा होते तो मैं उनकी बड़ी खिदमत करता, कि आप दुनिया में तशरीफ लाने से पहले आपके वालिद का इंतकाल हुआ, 6 साल की उम्र में माँ ने भी साथ छोड़ा, तो फिर आपने आप बड़े अफसोस से फरमाते थे कि काश मेरी माँ तो जिंदा होती और मैं इशा की नमाज के लिए मुसल्ले पे खड़ा हो चुका होता और फिर सूरत फातिहा शुरू कर चुका होता और फिर खिड़की खुलती और मेरी माँ मुझे पुकारती तो मैं नमाज उसके लिए तोड़ देता और उसके उसकी आवाज पर उसके पुकार पर लब्बैक कहना। ये आपने उम्मत को तरगीब देने के लिए समझाया कि माँ बाप का कितना बड़ा मकाम है। एक सहाबी ने अपने बाप की शिकायत की अल्लाह के नबी की खिदमत में कि मेरा बाप बगैर मुझसे पूछे माल खर्च करता है, मेरा माल मेरी इजाजत के बगैर खर्च करता है। तो अल्लाह के नबी ने उनके वालिद को बुलवाया और उनको पहले ही पता चल गया कि मेरे बच्चे ने मेरी शिकायत की है, तो वो अंदर से गमजदा हुए और तकलीफ दिल की दिल ही दिल में तकलीफ महसूस करने लगे। तो फिर दिल ही दिल में अपने गम और तकलीफ के इजहार के लिए अशआर कहने शुरू किए। तो अल्लाह के नबी के पास जब हाजिरी हुई तो जिब्रील अलैहि सलाम उनसे पहले आ गए और कहा या रसूल अल्लाह इनका मुकदमा बाद में सुने, पहले वो अशआर सुने जो दिल ही दिल में उन्होंने कहे हैं। अल्लाह के नबी ने कहा वो अशआर पहले सुनाओ जो तुमने दिल में कहे हैं। तो कहा या रसूल अल्लाह हमारा तो आप पर पहले से ईमान था और ऐसी बातों से हमारे ईमान में और इजाफा हो जाता है कि हम वो अशआर ऐसे हैं जो मेरे कानों ने भी नहीं सुने, मेरी जुबान से भी अदा नहीं हुए।
बल्कि जज्बात और एहसासात की दुनिया में गर्दिश करते रहे, दिल ही दिल में दफन रहे, लेकिन रब्बे जुल जलाल ने अर्श पे सुना और जिब्रील के जरिए आप तक पैगाम पहुंचाया, तो लिहाजा मैं सुनाता हूं। तो आपने उन सहाबी ने सुनाना शुरू किया, غدوتك مولودا وعلتك يافعا تعل بما أدني إليك وتنخل إذا ليلة نابتك للشكو لم أبد لشكواك إلا ساهرا متململ كأني أنا المطلوب دونك بالذي طرقت به دوني وعيني تهمل تخاف الرضا نفسي عليك وإنها لتعلم أن الموت وقت معجل فلما بلغت السن والغاية التي إليها مدى ما كنت فيك أؤمل جعلت جزائي منك جبها وغلظة كأنك أنت المنعم المتفضل فليتك إذ لم ترع حق أبوتي فعلت كما الجار المجامل يفعل. یہ اشعار انہوں نے پیش کیے. خلاصہ یہ ہے کہ اس میں انہوں نے بتایا, اے میرے بچے, جب تو بہت چھوٹا تھا, کمزور تھا, محتاج تھا اور اپنے کھانے پینے کا انتظام بھی نہیں کر سکتا تھا, اس وقت میں نے تجھ پر شفقت کا سایہ کیا, میں نے تیرے کھانے پینے کا انتظام کیا, اس کے لیے میں پستا رہا, میں نے قربانیاں دی تیری پرورش کے لیے. جب تو بیمار ہوا, جب جس رات تجھے کوئی بیماری آئی, اس رات میری آنکھوں کی بھی نیند اڑ گئی, میں بھی تیرے ساتھ جاگتا رہا, گویا کہ ایسا ہوا جیسا کہ بیماری تجھے لاحق نہیں ہوئی بلکہ مجھے لاحق ہو گئی, اور مجھے پتا تھا کہ تیری موت وقت سے پہلے تو نہیں آ سکتی, ہر ایک کی موت کا وقت متعین ہے, لیکن میرے دل میں ڈر اور خوف رہتا تھا کہ اس بیماری میں کہیں تیری جان نکل نہ جائے, مجھے ڈر لگا رہتا تھا. پھر جب تو اس عمر کو پہنچا کہ تیرے اعضا طویل ہو گئے, طاقتور ہو گئے اور میری زندگی ڈھلوان کی طرف آ گئی, میرے اعضا جواب دینے لگ گئے, تو پھر تو نے میرے احسانات کا کیا بدلا دیا, تو نے میرے احسانات کو بھلا دیا. اے کاش کہ تو مجھے اپنا باپ نہ سمجھتا, کم سے کم پڑوسی سمجھتا. ایک پڑوسی دوسرے پڑوسی کے ساتھ جو سلوک کرتا ہے, ویسا تو سلوک میرے ساتھ کرتا. اللہ کے نبی علیہ السلام نے جب یہ اشعار سنے تو آپ کے آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے اور آپ نے مقدمہ سنا بھی نہیں اور اس کا گریبان پکڑا بچے کا اور کہا, اٹھ جا میری مجلس سے دفع ہو جا, تو بھی تیرے باپ کا ہے, تیرا مال بھی تیرے باپ کا ہے, انت و مالک لابیک, اس کو اٹھا لیا. تو میرے بھائی اور دوستو بزرگو, ماں باپ کا بہت بڑا حق ہے, حقوق کو جان جان کر ادا کرنا ہے. اگر ہم اپنا حق ادا کریں گے اور ماں باپ کے احسانات کو یاد رکھیں گے تو انشاءاللہ اللہ کے یہاں بہت بڑا رتبہ درجہ ملے گا, اور ان کے حقوق کو ضائع کر دیا, تلفی کی, تو پھر اس کا خمیازہ بھی بھگتنا پڑے گا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے ماں باپ کا حق پہچان کر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور جملہ حقوق جو اللہ نے ہمارے ذمے کیے ہیں, چاہے وہ اللہ رب العزت کا حق ہو یا دیگر بندوں کے تمام حقوق ہوں, جان جان کر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.